हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप जैसा कि आप जानते हैं सिस्ट्रोलोजी की जो वीडियो है वो पूरे यूट्यूप पे ट्रॉल कर रही है और बहुत सारे लोगों ने इस पे बहुत सारी वीडियोस बना चुकी हुई हैं आपने देखा यहां पे शावेज और डकी भाई भी इन्वाइटेट्ट है और उन्होंने भाई की तरह इनको भाई की तरह सपोर्ट किया लेकिन जहां पर बहुत ज़ाद सपोर्टर्स थे वहां पर इनके बहुत ज़ाद हेटर्स भी मौजूद थे और अगर वो वीडियोज में मौजूद नहीं भी हैं फिर भी अलग से वीडियोज बनाके जो लोगों को जैलिसी फील हो रही है उसके खिलाफ बाते कर रहे हैं उस के ड्रेसिंग के बारे में बात कर रही थी हलाके वो खुद नहीं देख रही है कि वो किस तरह के अलफाज यूज कर रही हैं उसको बता रहे है फुपो के बारे में और खुद एक फुपो का रोल प्ले कर रही है इकरा के लिए उसके बारे में बात कि ना कि सिरफ इकरा के बारे में बात करिया है उसकी शादी के इवेंट्स के बारे में बात करिया है हलागे ये खुद भी स्ट्रगल करिया और खुद अपनी बेटी को भी अपनी वीडियो में शो कराया है और लोगों की बेटियों के बारे में बात करते हुए इसको सोचना चाहिए कि आप किसी की उसके ड्रेसिंग के बारे में बहुत साय लोगों के बारे में इस तरह की बातें की हैं और खुद बहुत अच्छी बनने के कोशिश भी कर रही हैं साहसाथ कि मैं बहुत अच्छी हूँ मेरी फुपों ऐसे हैं मेरी फुपों ऐसे हैं अगर उसकी फुफो नहीं भी हो आप फिर भी आप उसकी फुफो होने का पूरा पूरूफ दे रही हो और आपको किसी की बेटी के बारे में ये सब नहीं कहाना चाहिए especially जब उसकी शादी हो रही है और उसकी शादी के दिनों में आप उसके बारे में इस तरह की बात करें ना कि दुआ करने के आप उसको इस तरह की बाते करें आप ऐसे लोगों को लगता है कि शाद वो इस तरह की हरकते करेंगे तो उनके जो वीवर्स हैं वो इनकी तरफ आ जाएंगे ये लोग वीवर्स लेने के लिए दूसरों के लिए इस तरह की बाते करना कर रहे हैं हलागे मैं भी वो चीज़ें आपके सामने बता रही हूँ लेकिन मेरा मकसद यह नहीं है कि मैं वीवर्स लूँ लेकिन इसको इस तरह की बाते नहीं करने चाहिए और इसको नहीं बहुत सार लोग उनकी इंस्टराग्राम पर कुमेंट्स कर रही है बजाएrem इसके कि आप किसी की बेटी को दूआ दौा दो इस तरह ही देखते रहेंगे atanā को और फिर भी किसी की बिटी के बारे में इस तरह के बात करते हुए आपको सुचना चाहिए और आपके लिए बहुत सारी दुआएं बहुत सारा प्यार आपके वीवर्ड आपको इस तरह ही देखते रहेंगे इस तरह ही आपको प्यार करते रहेंगे always keep shine together